चालाक चिड़िया पार्ट 2 स्टार्ट। उस दिन के बाद वो चिड़िया उस पुलिस वाले को लेकर आगे बढ़ती है। बढ़ते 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 वहां पे पहुंच जाते हैं। वहां वो इंसान देखकर उसे भागने लगता है। तब पुलिस वाला बहुत गुस्से में आता है और उसे भगाते भगाते पुलिस स्टेशन लेकर चला जाता है। बेचारा सोमू रोने लगता है। तभी कुछ देर के बाद वहां से वो चिड़िया वापस आती है और उसे समझाने लगती है कि इंसान को जब तक ठोकरें नहीं मिलती वो नहीं सुधरता, तुम मत रो। ऐसा कहकर वो चला जाता है। उसके बाद अगले दिन सोमू का पिता वापस घर आ जाता है। उसके बाद वो कहता है, बेटा मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, मुझसे माफ़ करना, आज से ऐसा नहीं होगा, तुम भी आ जाओ। तो दोस्तों, आपको इस कहानी से क्या सीख मिली कि जब भी कोई इंसान गलती करता है तो उसे वो चीज़ नहीं पता होती, लेकिन जब ठोकर लगता है तो वो सुधर जाता है।